भाई इंजन को हमने उतार दिया है। साउंड आपने सुन लिया होगा वीडियो स्टार्टिंग में। साउंड मतलब ऐसा लग रहा है बुरा हाल है। कस्टमर ने इसमें अभी सिलेंडर किट 50 किलोमीटर चली है। सिलेंडर किट इंस्टॉल कराने के बाद वाल और सिलेंडर किट दोनों इंस्टॉल करके आगे लाए मेरे पास। तो मैंने इसमें दिखा दिया, मैंने साउंड का फॉल्ट था। तो क्या निकलता है वो पूरा प्रॉपर गाइड करेंगे वीडियो में। क्या निकलता है इस बाइक में, किस चीज़ का साउंड है, मिक्सिंग साउंड है। मेरे खुद में मैंने इतने साल हो गए काम करते हुए, तो आज तक मेरे सामने इतना बुरा साउंड नहीं आया है। तो खोल के चेक करते हैं इसमें ये साउंड किस चीज़ का गाइड। तो स्वागत है दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में। तो R15 का ये इंजन है, चेक कर रहे हैं इसमें जो साउंड की प्रॉब्लम क्या है। सो गाइस इसमें जो प्रॉब्लम निकली है वो दिखाता हूँ मैं। इसके हेड के अंदर साउंड था, वो साउंड था हमारा केम सापट। ये ऑल देखो, जो ये रोलर होते हैं एक निकला हुआ था और एक रोलर खत्म क्या रखा है। ये रोलर बिल्कुल ख़राब हो गया। ये इसमें लगे होते हैं, इसका बोल्ट लूज था। बोल्ट लूज होने के कारण क्या हुआ, ये स्पॉकेट जो थी टाइमिंग स्पॉकेट ये हिल रही थी। तो ये सारा आवाज़ थी जो सारा साउंड जो था हमारे केम सापट के, जो ये बता रहा था केम सापट की गिरारी का साउंड था। बाकी इसमें हम टाइमिंग चेन इंस्टॉल कर रहे हैं, साथ में ये टाइमिंग चेन और केम सापट यामा की वही ओरिजिनल जो केम सापट R15 की है। 1300 रुपये अराउंड इस केम सापट है। तो स्पॉकेट का बोल्ट लूज जो था उसके कारण जो साउंड आ रहा था। बाकी कस्टमर ने वोल्ट चेंज करवा के इसमें ये इसमें इंडिकेट पूरी परफेक्ट है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। नया पिस्टन है, 50 किलोमीटर चली है किट डालने के बाद। बाकी हम इसमें इंजन ओपन नहीं कर रहे, हमने खाली हेड का चेंज करेंगे जो साउंड के लिए, ठीक है। बाकी केम सापट मैंने आपको बता दिया जो फॉल्ट था। ये केम सापट है, इसके अंदर जो ये रोलर होते हैं ये इस पर लगी होती है। ये इसमें पिन में बैठ जाती है और ये हिलती हल्की सी हिल पर बोल्ट लूज होने के कारण ये कट के सारे इसके देखो ये तो ये केम सापट नहीं इंस्टॉल करेंगे इसमें। नहीं इंस्टॉल करने के बाद हमारी जो आवाज़ है वो परफेक्ट हो जाएगी, किसी तरह की कोई दिक्कत नहीं है। गिराई ठीक है ना स्पॉकेट, ठीक है। तो हम ये काम करने जा रहे हैं। काम करके आपको जो गाड़ी का साउंड सुनेंगे, कैसा साउंड बनता है इसका। कस्टमर को जो हमने 5 से 6 हज़ार अराउंड खर्चा बताया था, लेकिन इसमें इतना खर्चा नहीं है। हमें इसमें ये केम साउंड डालने के बाद, केम साउंड टाइम से डालने के बाद हमारा जो परफेक्ट साउंड हो जाएगा, तो इसमें खर्चा कम हो जाएगा। तो ये जो प्रॉब्लम है हम वही करेंगे, ना कि इसमें इंजन ओपन करेंगे और इसी का चार्ज करेंगे कस्टमर से, ठीक है। तो फटाफट में इसमें केम साउंड इंस्टॉल करवा के फिर आप लोगों को तो गाइस हमारी जो R15 है वो परफेक्ट हो चुकी है। मैं साउंड सुनाता हूँ गाड़ी का, जो मैंने पार्ट चेंज किए हैं केम सापट के अलावा वो भी दिखाऊंगा आप लोगों को। तो आवाज़ होगी परफेक्ट। और ये टाइमिंग चेन जो टाइट होती है, ज़्यादा नई टाइमिंग चेन इंस्टॉल की है उसकी आवाज़ है। बाकी इसमें परफेक्ट होगा साउंड। तो अब दिखाता हूँ आप लोगों को पार्ट इसमें हमने क्या क्या चेंज किया है केम सापट के अलावा। भाई इसमें ये तो मैंने ये स्पॉकेट चेंज की है। स्पॉकेट क्या होगा था, इसके भी 6 होल थे जो यहाँ केम सापट में लगते हैं, इसमें हल्की हिल रही थी, तो मैंने ये चेंज किया। साथ में ये बोल्ट का जो वॉशर होता है ये टेढ़ा हो रखा था। तो जैसे हम बोल्ट टाइट करते थे तो ये डी कॉम्प जो है वो जाम हो जाता था, ये फ्री नहीं चल रहा था। बोल्ट टाइट करने के बाद ये फ्री नहीं चल रहा था, ये हमारा फ्री चलना चाहिए जिस टाइम बोल्ट टाइट करते हैं। तो इसमें मैंने ये केम सापट और डी कॉम्प और बोल्ट
ये पूरा सेट चेंज करने के बाद जो हमारी आवाज़ आप लोगों को सुन रही है और टाइमिंग चेंज ये डाल दिए हैं। ये पार्ट डालने के बाद हमारी गाड़ी की जो साउंड है वो परफेक्ट हो गया है। एक्चुअली कस्टमर को बाहर से अभी 50 किलोमीटर पहले ही इसका इंजन का काम करवा के लाया, तो वहाँ पर ये सेट नहीं हुई आवाज़। वो पता नहीं क्यों मैकेनिक ने ध्यान नहीं दिया या कैसे कैम सा बट इसकी ख़राब थी, वो चेंज नहीं की। तो ये 2-3 पार्ट चेंज करने के बाद हमारी जो गाड़ी है वो परफेक्ट हो गई है। बाकी जो इसकी कॉस्टिंग है 1065 रुपये कॉस्टिंग है टाइमिंग स्पॉकेट की। बाकी ये 1300 की, ये 128 रुपये और ये बोल्ट है ये 50 रुपये का राउंड है। तो गाइस ये हमारी पार्ट चेंज हुए हैं। इसके बाद आप साउंड आप लोगों ने सुन लिया है। तो ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो और फॉल्ट से रिलेटेड हमारे यूट्यूब चैनल पर आती रहती हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।